Good morning, Andrain students. Today we are going to do the enrichment activities of the leftover chapters, which we have not done during the classes. So we are going to do today. All right. So everybody be ready with your books. And today we are going to do the enrichment activity of area and parameter. And I think which is left? Area and parameter is left. Then money chapter and data handling is left over. Right. So everyone quickly take out your books on the page number 222. Let's take out. Yes, so page number 222. We have already done geometry and shapes and patterns, right? We have already done that. So that is why we don't have to do that enrichment. We have already completed. Some of them were left that we are going to do. So be ready. Before starting, let's once again revise that which chapters are coming in your annual, what you have to prepare, annual syllabus, right? So I'm going to write over here. Please concentrate, students. Now in class 5, your first chapter is that geometry, which is going to come in your annual. Only 6 chapters are there, so you have to be prepared. Geometry, then you have shapes and pattern, right? As you have got the syllabus also, that's why I'm repeating it once again. Then third is your measurement, okay? Then we have area and perimeter, okay? Then we have money chapter, and at last we have data handling. So these 6 chapters are going to come in your annual course, and the paper is of 30 marks, okay? And the number of question will be 20, okay? 20 questions are there in your examination, and 30 marks question it is, okay? And you will get 1 hour. Okay, so give the test properly, give your exams properly. बहुत ध्यान से questions को पढ़ के solve करना है. कोई जल्दी नहीं है, 10 मिनट में 15 मिनट में आपको नहीं देना. You have proper 1 hour. So give the test properly, right? Clear? Now 1 marks के 10 question होंगे and 2 marks के 10 question. ये भी मैं बता देती हूँ. Starting के 10 question of 10 marks and last के 10 question 11 से 20 तक, that will be of 2-2 marks each. So 10 marks and 20 marks. So that becomes 30 marks. ठीक है, so this is the paper pattern. That's why I have told you कि आप इसके according prepare करो. In this way you will be having in each and every subject. यही pattern आपके हर एक subject में होगा. So don't get confused while giving the examination. Right, so now let's start the today's work. Everyone open page number 222. Now here you can see the enrichment activity of area and perimeter. Pehla question hai, tick the correct option. Theek hai? Pehla question hai, the perimeter of a square of side 3 cm is. Now, what is perimeter of square of side 3 cm? This is a square. Theek hai? Ye aapka kya hai? Square. जिसके साइड क्या है 3 cm. नाउ यू हैव टू फाइंड आउट द पैरामीटर. सो इफ दिस इज 3, तो ऑल द 4 साइड्स आर ऑफ 3 cm. सो वी विल हाउ टू फाइंड आउट पैरामीटर ऑफ अ स्क्वायर इज इक्वल्स टू 3 cm है. ठीक है, सो यहाँ पे हमें क्या करना होगा? सबसे पहले हम क्या लिखते हैं? फॉर्मूला. लेट्स राइट फॉर्मूला फर्स्ट. 4 मल्टीप्लाइड बाय साइड. क्या होता है पैरामीटर ऑफ स्क्वायर? 4 इंटू साइड. सो 4 मल्टीप्लाइड बाई 3 cm, दैट इज 4 × 3 = 12 cm. यू कैन सी दिस ऑप्शन इन द क्वेश्चन. आपको दिख रहा है फर्स्ट सेकेंड थर्ड. थर्ड ऑप्शन इज 12 cm. सो दिस इज द आंसर. डोंट गेट कन्फ्यूज इन स्क्वायर सेंटीमीटर. स्क्वायर कब लगाते हैं? एरिया में, नॉट इन पैरामीटर. नेक्स्ट, मोहन टेक्स 2 राउंड ऑफ अ स्क्वायर फील्ड ऑफ साइड 800 मीटर, द डिस्टेंस ही कवर्स. ओके,
अब हमें क्या फाइंड आउट करना है, ठीक है। मोहन है, मोहन ने दो राउंड लगाए हैं ऑफ अ स्क्वायर, ठीक है। एक ये स्क्वायर है जिसका साइड है 800 मीटर, ठीक है। अब इसके उसने कितने राउंड लगाए, 2 राउंड्स। तो अब हम इसको कैसे लिख सकते हैं, नाउ यू नो व्हाट इज पैरामीटर ऑफ स्क्वायर, फॉर्मूला क्या था, 4 × साइड अभी हमने किया था। सो दैट मीन्स 4 × साइड कितना होगा, 800 मीटर, ठीक है। ये तो हुआ पैरामीटर। अब क्या बोल रहा है, इस पैरामीटर के उसने 2 चक्कर लगाए हैं, सो दैट मीन्स डिवाइड मल्टीप्लाइड बाई 2। सो अगर ये ऑप्शन आपके पास है देन द आंसर इज करेक्ट। हम पैरामीटर कैसे निकालते, 4 × साइड, तो इन दोनों को मल्टीप्लाई किया, 4 × 800, और उसने कितने चक्कर लगाए, सो दैट मीन्स 2। सो इफ दिस ऑप्शन इज देयर देन दैट्स अ करेक्ट आंसर। देखो 2 राउंड्स, 4 for parameter फॉर्मूला एंड 800, सो ऑप्शन नंबर बी इज करेक्ट, राइट। सो ऑप्शन नंबर क्या, बी करेक्ट है। कैसे आया, आई होप यू हैव अंडरस्टूड, राइट। सो 4 × साइड पैरामीटर का फॉर्मूला है। अब सो 4 × साइड की जगह 800 मीटर किया, अब इसके 2 चक्कर लगाए तो इसमें हम क्या करेंगे, 2 से मल्टीप्लाई, क्लियर। नेक्स्ट, द पैरामीटर ऑफ अ रेक्टेंगल ऑफ लेंथ 2 मीटर एंड ब्रेथ 1 मीटर। अब हमें पैरामीटर ऑफ रेक्टेंगल निकालना है। दिस इज रेक्टेंगल, दिस इज 2 मीटर, दिस इज 1 मीटर। अब इसका फॉर्मूला क्या होता है, पैरामीटर ऑफ रेक्टेंगल इज इक्वल्स टू 2 × लेंथ प्लस ब्रेथ, ठीक है। मैं लिख देती हूँ पैरामीटर ऑफ रेक्टेंगल की जगह, मैं ऐसे रेक्टेंगल बना भी सकते हैं, ओके। 2 × लेंथ कितनी है, 2 + 1, सो दैट इज 2 × 2 + 1 = 3, 3 × 2 = 6 मीटर। इफ यू गेट दिस ऑप्शन देन इट इज करेक्ट। कैन यू सी 2 m, 3 m, 6 m, येस। सो दिस इज द करेक्ट ऑप्शन। नाउ क्वेश्चन बी बोल रहा है कैलकुलेट द पैरामीटर एंड एरिया। अब इस स्क्वायर का आपको एरिया भी निकालना है और पैरामीटर भी, और इसका भी, इस रेक्टेंगल का पैरामीटर भी निकालना है एंड एरिया भी। क्वेश्चन सी यू कैन लीव इट, जस्ट लीव इट, इस टाइप के क्वेश्चन नहीं आएंगे। क्वेश्चन बी काइंड ऑफ क्वेश्चन कैन कम, सो आई एम एक्सप्लेनिंग यू। मैं एक बता देती हूँ, क्वेश्चन नंबर बी, दिस यू हैव टू डू बाय योर ओन, कैलकुलेट द पैरामीटर, कैलकुलेट द पैरामीटर एंड एरिया, ठीक है। बट आई विल नॉट टेक दैट एग्जाम्पल, ठीक है। मैं अगर लेती हूँ, चलो अ स्क्वायर ऑफ 4 cm, मैंने उसमें से नहीं लिया है, ठीक है। अगर ये क्वेश्चन दिया है, एक स्क्वायर है 4 cm का, यू कैन सी हियर आई एम ड्रॉइंग इट, ये 4 cm का स्क्वायर है, हर साइड उसके क्या है, 4 cm। अब इसी क्वेश्चन का हम पैरामीटर भी निकालेंगे और एरिया भी निकालेंगे, ठीक है। सो लेट्स स्टार्ट। सो फॉर्मूला, पैरामीटर ऑफ अ स्क्वायर, व्हाई आई एम डूइंग दिस फॉर द रिवीजन, एज यू हैव टेस्ट ऑन 17, पैरामीटर ऑफ स्क्वायर इज इक्वल्स टू 4 × साइड, दैट इक्वल्स टू 4 × 4, 4 × 4 = 16 cm, ये आ गया पैरामीटर। नाउ एरिया, एरिया ऑफ अ स्क्वायर इज इक्वल्स टू साइड इंटू साइड, सो साइड क्या है, 4, एंड दिस इज ऑल्सो 4, 4 × 4 = 16, ये राइट। सेंटीमीटर क्या होगा, स्क्वायर, क्योंकि ये सेंटीमीटर, ये सेंटीमीटर, देयर आंसर केम कर सेम, दोनों के आंसर सेम आए हैं, बट दिस इज पैरामीटर, तो यहाँ पे सेंटीमीटर होगा, एरिया है तो उसमें स्क्वायर लग जाएगा, दिस यू हैव टू टेक केयर, ओके। नाउ नेक्स्ट, आफ्टर डूइंग दिस यू विल डू क्वेश्चन बी बाय योर ओन, राइट, यू कैन डू इट, ऑल राइट। नाउ लेट्स कम टू मनी क्वेश्चन, मनी में आते हैं। सो नाउ इन मनी, टाइम एंड टेम्परेचर वी हैव ऑलरेडी डन बिफोर, दैट वॉज इन हाफ ईयरलीस। नाउ टेक द करेक्ट ऑप्शन है, पहला क्वेश्चन है द यूनिट प्राइस ऑफ अ बुक इज डैश इफ 7 book कॉस्ट इतना, ठीक है। अब 7 book की प्राइस हमें पता है, वी हैव टू फाइंड आउट द प्राइस ऑफ 1 book, है ना, हमें यही पता करना है। सो कैसे करेंगे, आई एम गोइंग टू
explain you all. So let's do it. Cost of 9 books is equals to 91 rupees 91. So cost of one book कैसे निकालेंगे is equals to 91 divided by अच्छा that is 7 okay 7 books so divided by 7 cost of 7 books is 91 cost of one book is 91 divided by 7 so 7 से अब हम 91 को divide करेंगे 7 ones are 7 minus 21 7 threes are 21 so we got rupees 13 as a cost of one book. इसको हमने कैसे किया यूनिटरी मेथड क्या किया था द कॉस्ट ऑफ 7 बुक्स दी हुई है रुपीज 91 सो द कॉस्ट ऑफ 1 बुक इज इक्वल्स टू 91 अपॉन 7 डिवाइड किया वी गॉट रुपीज 13 गॉट इट सो नाउ वी विल पुट अ टिक मार्क ऑन रुपीज 13 समझ में आया ओके नेक्स्ट क्वेश्चन If the cost price of a mirror is rupees 17, cost price एक mirror की 17 rupees है and उसकी selling price 20 rupees है, there is क्या होगा? Okay, let's do it. What will be there? Now, CP is equals to how much? Rupees 17 and SP is equals to rupees 20. Now, I have taught you so many time कि SP अगर बड़ा है सीपी से तो क्या होता है प्रॉफिट ओके एंड इफ सीपी इज ग्रेटर देन एसपी देन इट इज लॉस सो नाउ इन दिस क्वेश्चन यू कैन सी एसपी इज ग्रेटर ये बड़ा है सो दैट मींस इट्स अ प्रॉफिट सो पुट अ टिक मार्क इन प्रॉफिट एंड अगर इसको फाइंड आउट करने के लिए भी पूछता तो क्या करते हैं आप 20 माइनस 17 दैट इज 3 रुपीज का प्रॉफिट क्लियर नाउ Shikha bought flowers for rupees 75 and sold them for 100. She made a profit of how many rupees? So let's find out. Now, SP is equals to CP is equals to. SP of her flower was is 100 rupees and she bought it of 75 rupees. Now, we have to find out the profit. Profit is equals to formula kya hota hai? SP minus CP. SP kitna hai? 100 rupees. CP कितना है 75 rupees now let's minus 100 minus 75 you will do like this 10 में से 5 गया 5 9 में से 7 गया 2 so we got 25 rupees profit so you will put a tick mark on rupees 25 always remember जब भी इस टाइप के क्वेश्चन आए you have to solve in the rough notebook so while giving the examinations of annual you have to keep your rough notebook with you all and then you have to give the exam don't forget that okay now see here question number b is there a gain or loss in the transaction you have to see read the question a 1 2 3 questions are there yahan pe aapko ye batana hai gain hua ya loss gain or loss means profit or loss theek hai gain matlab profit hota hai now अगर हम इन क्वेश्चंस को पढ़ते हैं सो वी कैन फाइंड आउट कि प्रॉफिट हो रहा है या लॉस हो रहा है सो नाउ सी हियर एन एलसीडी टेलीविजन बॉट फॉर इतना एंड सोल्ड फॉर इतना नाउ सी विच इज ग्रेटर एसपी और सीपी सो लेट्स डू लाइक हियर एसपी कितना है और सीपी कितना है सो लेट मी राइट डाउन टेलीविजन बॉट फॉर बॉट इतने का 47536 एंड सेल किया है 47500 नाउ इन दोनों में से क्या बड़ा है यू कैन सी 47 5 0 0 5 3 6 दिस इज ग्रेटर सो दैट मीन सी पी इज ग्रेटर देन एस पी तो क्या होगा लॉस सो वॉट यू हैव टू राइट हियर यू हैव टू राइट द लॉस ओके नेक्स्ट सेकेंड आते हैं अ कैलकुलेटर वॉज सोल्ड फॉर 785 दो इट हैव बीन बॉट फॉर 600 ठीक है उसने खरीदा था 600 में दिस वॉज फर्स्ट लेट्स डू सेकेंड ऑल्सो एस पी सी पी कितना दिया लेट्स डू इट सो दैट इट हैड बॉट फॉर बॉट मीन्स 600 सोल्ड इज 785 जब भी सोल्ड लिखा है दैट मीन्स एस पी बॉट मीन्स खरीदा 600 सो नाउ सी हियर इन दोनों में क्या बड़ा है एस पी इज ग्रेटर देन सी पी तो क्या होगा प्रॉफिट
जब भी सेलिंग प्राइस जो हम बेच रहे हैं जिस प्राइस में वो ज़्यादा है तो प्रॉफिट होता है, ठीक है, इस चीज़ का ध्यान देना होगा आपको। सो हियर इट इज क्वेश्चन टू, प्रॉफिट और गेन, यू कैन राइट गेन इन सेकेंड, ओके, सेकेंड गेन। नेक्स्ट, द कॉस्ट प्राइस ऑफ अ माइक्रोवेव ओवन वॉज 9,999 एंड इट्स सेलिंग प्राइस इज 10,900। ओके, इट्स क्लियरली विजिबल टू मी कि विच इज ग्रेटर विच इज स्मॉलर, बट लेट मी डू इट एस पी सी पी। नाउ माइक्रोवेव वॉज ओवन, द कॉस्ट प्राइस सी पी कितना दिया है 9,999 एंड द सेलिंग प्राइस इज 10,900। ओके, सो नाउ यू कैन सी एस पी इज ग्रेटर देन सी पी, सो इट्स अ प्रॉफिट और गेन वी कॉल इट। सो यू कैन राइट हियर गेन। सो टू इज गेन, सेकेंड इज, थर्ड इज ऑल्सो गेन एंड फर्स्ट इज लॉस। क्लियर? एंड कितने का लॉस हुआ ये भी आप फाइंड आउट कर सकते हो माइनस करके, कितने का प्रॉफिट हुआ है दैट ऑल्सो यू कैन फाइंड आउट माइनस करके, यू कैन फाइंड आउट द आंसर्स। ओके, सो नाउ मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, दैट इज डाटा हैंडलिंग विच इज बिलो द मनी। ओके ओके, बिफोर गोइंग टू दिस यू कैन सी क्वेश्चन नंबर सी इन मनी चैप्टर, सॉल्व दीज वर्ड प्रॉब्लम, देर आर सम फ्यू वर्ड प्रॉब्लम्स, सो लेट मी टेल यू टू डू इट। सो यू हैव टू डू इट, ओके, क्वेश्चन सी इन पेज 225, अमिता बॉट वन एंड सेकेंड, फर्स्ट इज अमिता एंड सेकेंड इज द मूवी, यू विल सॉल्व इट स्टूडेंट्स इन द रफ नोटबुक फॉर प्रैक्टिस। ठीक है, अमिता बॉट अ बास्केट ऑफ फ्रूट्स फॉर रत्ना एंड सोल्ड इट फॉर रत्ना, फाइंड द प्रॉफिट और लॉस। सो यू हैव टू फाइंड आउट दीज टू क्वेश्चन, डू इट एज होमवर्क फॉर प्रैक्टिस, ओके, इन रफ नोटबुक इन प्रैक्टिस कॉपी। क्लियर? और सेकेंड है, द मूवी टिकट्स ऑफ सिक्स पीपल कॉस्ट 1,050, हाउ मच वुड वन टिकट कॉस्ट, ये यूनिटरी मेथड है, लाइक सिक्स का इतना है एंड वन का कितना होगा। क्लियर? सो यू हैव टू सॉल्व क्वेश्चन नंबर सी बाय योर ओन। सो आई हैव गिवन यू टू क्वेश्चन होमवर्क, वन इज क्वेश्चन नंबर बी इन पेज नंबर 222 एंड क्वेश्चन नंबर सी ऑन पेज नंबर 225, डू इन प्रैक्टिस कॉपी, वेयर यू हैव टू डू प्रैक्टिस शीट या प्रैक्टिस कॉपी या रफ कॉपी, वॉट एवर यू हैव। ठीक है, जो भी आपके पास है उसमें आप ये क्वेश्चन बी और क्वेश्चन सी करोगे एनरिचमेंट एक्टिविटी का। ओके, क्लियर? नाउ मूविंग टू द डाटा हैंडलिंग। ठीक है, दिस क्वेश्चन, now here what you have to do, the stock of different types of food grains in a grocer shop is as follows, present data in a circle graph by finding the fraction। ab ye number of sacks diye hain, that means bori, ab iska fraction hum find out karenge and then usko hum is circular graph mein show bhi karenge। theek hai, jaise humne baki question kiye the, chalo rice 40 25 10 5 ye diya hai। okay, now what you have to do is graph finding the fraction for the number of sacks। now here what you have to do, first of all you have to add all, now first of all what you have to do, you need to add all, this is 40 plus 24 5 6 60 ho gaya 65 75 80, so total is 80। now it means total hamare paas diya hua hai, total is 80 sacks। अब हमें फाइंड आउट करना है इसके थ्रू फ्रैक्शन। ठीक है, सो नाउ कैसे करेंगे, 40 अपॉन 80, 20 अपॉन 80, 5 अपॉन 80, 10 अपॉन 80 एंड 5 अपॉन 80। अब इन फ्रैक्शंस को हमें छोटा भी करना होगा, राइट, यू नो दिस। सो कैसे करते हैं, लेट मी गो टू द ब्लैंक पेज एंड देन डू। ओके, सो लेट्स डू इट। सो फर्स्ट वॉज 40 बाई 80, इसको सॉल्व करेंगे तो 0 0 कट गया, 4 बाई 8, 4 बाई 8 अभी भी कट रहा है, 4 की टेबल से 4 1 ज़ा 4 2 ज़ा, तो पहला आ गया दिस। सेकेंड 20 बाई 80, 0 0 कट गया, 2 बाई 8, 2 बाई 8 अभी भी कट रहा है, 2 1 ज़ा 2 4 ज़ा। नेक्स्ट 5 बाई 80, 5 की टेबल से जाएगा, 5 1 ज़ा 5 1 ज़ा 5 एंड 6 टाइम्स। ठीक है, नेक्स्ट 10 बाई 80, डायरेक्टली 0 0 कट गया, 1 बाई 8। नेक्स्ट 5 बाई 80, इट विल बी सेम, 1 बाई 16। नाउ यू हैव टू रिप्रेजेंट दिस ऑन दिस सर्कल।
ना हाफ मीन्स आधा, तो अब आप क्या करोगे यहाँ पे, इसको मैं इरेज कर रही हूँ। यहाँ पे आपको लिखना है फ्रैक्शन ऐसे, 1/2 जो हमने फाइंड आउट किया, 1/4, ओके, 1/16, यहाँ पे आ गया आपका 1/8 एंड दिस इज 1/16। अब इस सर्कल में आपको शो करना है राइस कितना है, हाफ। हाफ मीन्स आप इसका आधा कर दोगे, दिस विल बी योर राइस। ठीक है, आई विल बी डूइंग हियर फर्स्ट। सो सर्कल का हाफ किया, सो आधा पूरा क्या हो गया, राइस। फिर 1/4 मतलब 1/4, इसका 1/4 इज वॉट, वीट। सो यू विल राइट हियर वीट, डू इट हियर ऑल्सो। 1/4 इसका 1/4 आप ऐसे बनाओगे, दिस इज वॉट, वीट। राइस हो गया, वीट हो गया। नाउ बाजरा, ज्वार और ग्राम। नाउ 1/16 मीन्स 1/8 का भी आधा। सो पहले हम एक बनाएंगे इसमें से 1/8, ठीक है, लेट मी ड्रॉ इट। 1/8 हमने एक बना दिया, 1/8 क्या है, ज्वार। और फिर 2 1/16 हमें बनाने हैं, ठीक है, 2 हमने 1/16 बनाने, दैट इज बाजरा और ग्राम। सो बाजरा और ग्राम आपका और छोटा रहेगा, बाजरा ग्राम। क्लियर, नाउ डू दिस एवरी वन। सो यू हैव टू शो लाइक दिस, वीट हो गया, फिर 1/8 मीन्स इसका आधा, ठीक है, और ये हो गया आपका, एंड देन उसके दो, ज्वार बाजरा एंड ग्राम है, ओके। सो ज्वार विल बी मोर, ज्वार इज दिस, बाजरा एंड ग्राम विल बी लेसर। सो डू इट स्टूडेंट्स इन योर बुक हियर, एंड यू कैन प्रैक्टिस मोर एंड मोर क्वेश्चन बाय टेकिंग दी प्रैक्टिस शीट्स फ्रॉम दी गूगल ऑल्सो, यू कैन फाइंड आउट, और इन डिफरेंट बुक्स ऑल्सो यू कैन फाइंड आउट एंड यू कैन प्रैक्टिस मोर एंड मोर। सो नाउ दैट्स ऑल फॉर टूडे स्टूडेंट्स, कंप्लीट योर वर्क इन दी बुक एंड डू द क्वेश्चंस विच आई हैव टोल्ड यू टू डू इन दी प्रैक्टिस कॉपी, डू इट स्टूडेंट्स। ऑल राइट, बाय बाय, टेक केयर, हैव अ नाइस डे।